बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आई वेलकम यू टू द जूम क्लासरूम। द सब्जेक्ट ऑफ आवर स्टडी इज द एलिजाबेथन ड्रामा एंड वी हैव थ्री प्रेस्क्राइब्ड टेक्स्ट रादर फॉर द फर्स्ट वाज that we recently talked about and discussed. It was Dr. Faustus. He is a kind of a leader of the paradigm that we call Elizabethan drama. He was a contemporary to Shakespeare. Both of them were born the same year. Shakespeare had a longer lease of life, whereas this man, unfortunately, had a shorter lease of life. But during his, you know, very brief span of life, he was able to compose as many as six important tragedies. One of which is, I would call magnum opus, his masterpiece, was included or has been included in our course. We've talked about it in detail. It was the story of a man who was mentally misguided, who was very ambitious, who probably could not judge his personal caliber or his personal talents or his personal capacities, and therefore he made a mistake, as a result of which he had to go through a trial of a travail of tribulations, and finally his soul was taken away by the angels of evil. This was the tragic end of the man who aspired to be a great man, who aspired to be omnipresent, omnipotent, and omniscient, knows billah, and he met his doom. Now we pass on to another important Elizabethan dramatist. His name is Ben Jonson. His full name was actually Benjamin Johnson. So Benjamin has been abbreviated to Ben, and he is normally, in the common terminology, he is called Ben Johnson. Ben Johnson was again an important writer, and he, you know, specialized in composing comedies. Although he did compose a couple of tragedies also, but he was more of a comic writer, writer of comedies, than of a writer of tragedies. So he was born posthumously, which means that he was born after the death of his father. Posthumous, P-O-S-T-H-U-M-O-U-S. Posthumous means after the death of. He was a posthumous child, and his grandfather, who was from Scotland, originally belonged to Scotland, he looked after him, he reared him. He went to school, and some people say that he went to Cambridge also. But he was moderately educated. But he, later on, he excelled himself by reading books, by widening his sphere of interaction. He made friends with a lot many intellectuals and writers and elite. So it proved to be very useful for him, these connections and his own personal talent as a reader
and then his talent as an imaginative writer, it paid him good dividends. So he started writing comedies. He was born in the year 1572 and he died in the year 1637. These are his dates, which means that he was born after 8 years of Shakespeare and Marlowe taken together. And he died earlier than Shakespeare, later than Shakespeare. Shakespeare's years were 1606. And this man, he died in 1616 probably. And this man died in 1637 at the age of, say, 65. The book that we are to consider in our study and in our discussion is The Alchemist. It is a comedy. And in these comedies, they were known as comedies of manners and comedies of humor also. Ben Jonson is known for another important book, Every Man in His Humor. It was an important book. It was again a comedy. And these two or three compilations or these two or three books, they made him famous in the domain of literature. Ben Jonson was an intelligent man, was a talented man. The universities of Cambridge and Oxford, which he may not have gone to, which he may not have studied in. Nevertheless, these two universities, they conferred upon him honorary degrees of MA in literature. Honorary degrees. Not Yale ones. He had not earned these degrees on ground of merit, but he had earned these degrees on ground of his talent and his expertise as a writer, his wits as a man of letters. This is a brief background. He wrote so many plays, and he wrote on the classical pattern, the pattern espoused by Aristotle in his book Poetics. For example, he was very particular about unities of time, place and action. So in his dramas, he observes those unities in a very, faithful manner. That is why we say that there are elements of classical drama in his plays, in his writings. Comedy. He is an excellent comedy playwright. His comedies, they deal with light issues, maladjustment in society, discrepancies in human behavior, laughter created by the gap in human actions and human desires and all that stuff. This man, he earned a reputation of being in a first class dramatist in his age, second to Shakespeare, and as a comedian, as a writer of comedies. This play, Alchemist, is about alchemy. Alchemy, in the olden days, chemistry was lightly regarded as alchemy because they thought that through chemistry,
you can bring about changes, elemental changes in the matter, in the organic matters, in elements, in metals, in solutions, liquids, and all that, and gases also. So chemistry was lightly taken as alchemy. Later on, it grew into a full-fledged science, and today chemistry enjoys an important place in the scheme of the physical sciences, in the scheme of physical sciences. The observance of unities of time, and the second thing was that the place, they should be truthful to life, true to life. There was no space for, or there was no cushion for any imaginative flight into the realm of fantasies. So these plays, they are not fantasies. Fantasies means something which is imaginative or imaginary, and which is a bit removed from, or a bit distanced from, reality. So there is nothing of a fantasy in this place. These are plays which can be related to what happens in the common life. Drama, as you know, is an action performed on the stage. Drama, stage par action ke zariye ujagar kiya jata hai. Jab characters, kirdar, stage par aate hain, unko drama nigar mukhtalif roles deta hai. कोई नौकर बन जाता है, कोई मस्खरा बन जाता है, कोई वजीर बन जाता है, कोई रोमांटिक हीरोइन बन जाती है, कोई रोमांटिक हीरो बन जाता है, कोई बादशाह का रोल अदा करता है, मिनिस्टर्स का रोल अदा करता है. ये वो मुख्तलिफ रोल्स हैं, किरदार हैं, जो ड्रामे में कैरेक्टर्स अदा करते हैं. अब मैंने आपसे बहस करता रहूं, बताता रहूं कि ड्रामे में जो किरदार होते हैं वो जिंदगी से करीब तर होते हैं, वो जिंदगी की नकल करते हैं. नकल से मुराद क्या है? इमिटेशन. अरिस्टोटल ने तो आपको पता है ना कि पैरामीटर्स असूल वजा कर दिए थे कि जनाब ड्रामे में जो किरदार होंगे वो दे विल इमिटेट लाइफ. इससे मुराद क्या हुआ? लफ्ज था अंग्रेजी यूनानी जुबान का, उसका नाम था माइमेसिस. तो माइमेसिस जो है, इट इज एलिमेंटल टू ए ड्रामा, और फॉर दैट मैटर इट इज एलिमेंटल टू ऑल यू नो ब्रांचेस ऑफ लिटरेचर. शायरी में भी, शॉर्ट स्टोरी में भी, फिक्शन में भी, व्हाट टू टॉक ऑफ ड्रामा, तमाम नज़म में भी जो लिटरेचर है या जिंदगी है, लिटरेचर में जिंदगी की अकासी की जाती है. तो जाहिर है कि ड्रामा भी जिंदगी की अकासी करता है. और लिटरेचर में जो दूसरी असनाफ हैं, जो दूसरी जानरेज हैं या जार्स हैं, उनमें तो नरेशन होता है, किसी चीज़ को बयान कर दिया. शॉर्ट स्टोरी है मसलन, उसमें कहानी बयान की जाती है या तो फर्स्ट पर्सन में या थर्ड पर्सन में, कभी कभी सेकेंड पर्सन में भी. लेकिन ड्रामे में कहानी जो होती है वो किरदारों के जरिए पेश की जाती है. जब आप ड्रामा पढ़ते हैं, अगर आप ड्रामा पढ़ भी रहे हैं तो भी आप विजुलाइज करते हैं, यू आर ऑलवेज विजुलाइज, इट इज ए स्टेज प्ले. तो आप फौरन आप उसको विजुलाइज करते हैं कि ये हीरो है, ये हीरोइन है, ये क्लाउन है, मस्खरा है, ये उसका दोस्त है हीरो का, ये हीरोइन की सहेली है. इस किस्म की बातें विजुलाइज करते जाते हैं कि स्टेज पर इस तरह हो रहा होगा. तो बेसिकली जो ड्रामा होता है वो तो स्टेज को, स्टेज से मुतालिक होता है, स्टेज प्ले, इसीलिए उसको कहते हैं. तो मैंने ये आप देखते आ रहे हैं कि ड्रामा निगारी जो एक आर्ट बन गई है आहिस्ता आहिस्ता अदब में. एक अच्छा जो ड्रामा निगार होता है
उसका जिंदगी के बारे में इदराक उतना ही गहरा होता है, उतना ही वसी होता है, जितना के किसी शायर का जिंदगी के बारे में इदराक होता है। इदराक से मुराद क्या है? योर नॉलेज ऑफ लाइफ, योर अंडरस्टैंडिंग ऑफ लाइफ, योर कॉन्शियसनेस, टू बी मोर एग्जैक्ट, टू बी मोर प्रिसाइज, ऑफ लाइफ, जिंदगी के बारे में आपका शऊर कि जिंदगी क्या है, जिंदगी मुअम्मा है, जिंदगी में उलझने हैं, जिंदगी में परेशानियां हैं, जिंदगी में मसाइल हैं। तो ड्रामा निगार जिंदगी को इन रुखों, आपने जितने ड्रामे पढ़े, आपने पढ़े हुए ड्रामे, BA में भी पढ़ा होगा, या आपने BSc BS में तो आ गए, आप FA में भी पढ़ा होगा आपने, तो वो ड्रामे जो है देखे भी आपने, ड्रामे स्टेज ड्रामे आप देखते हैं, वीडियोस आप ड्रामेटिक परफॉर्मेंसेस की देखते हैं, तो किसी ड्रामे की जो अहमियत और उसकी जो आपको आई शुड से उसकी पॉपुलैरिटी का इंतजार किन बातों पर होता है? उसकी पॉपुलैरिटी का, अहमियत का इंतजार होता है कि वो जिंदगी से किस कदर करीब होते हैं, जिंदगी की किस कदर तर्जुमानी करते हैं। शेक्सपियर को, वाई डू वी लाइक शेक्सपियर, वाई डू वी प्रेफर शेक्सपियर टू द रेस्ट ऑफ द ड्रामेटिस्ट? इसलिए कि शेक्सपियर में वो हुनर था कि वो अपने मौजू को जो पेश करता था, इस अंदाज से पेश करता था कि आपको उसमें कोई गुमान नहीं होता था कि ये हकीकत से बईद है, हकीकत से दूर है। जो भी कहानियां वो बना लेता था शेक्सपियर, शेक्सपियर की ओरिजिनल तो थीमें नहीं थी मोस्टली, वो थीम जो थी वो आइदर दे वर रूटेड इन द फोकलोर, और दे वर रूटेड इन हिस्ट्री, और दे वर रूटेड इन दी डे टू डे अफेयर्स ऑफ दी कॉमन पॉपुलेस। ये उसका माखज थे, ये उसके जराए थे, लेकिन जब वो उनको प्रेजेंट करता था, लेकिन जब वो उनको फॉर्मुलेट करता था, जब उनको ट्रांसफॉर्म करता था, जब उनको लिबास अदा करता था ड्रामे का, तो वो फिर अपना उसका उसका अपना जाती कमाल होता था, जाती हुनरमंदी होती थी। तो शेक्सपियर ने जिन ड्रामों में, जो भी ड्रामे लिखे हैं, उनमें उससे आप समझते हैं कि ऐसा लगता है कि शेक्सपियर को इंसान की नफ्सियात का पूरा इल्म था। ही हैड अ वेरी क्लोज नॉलेज ऑफ द ह्यूमन साइकी, PSYCHE, कि इंसान क्या है, इंसान की ख्वाहिशात क्या है, इंसान की क्या वो है, आदात क्या है आम लोगों की, और मुख्तलिफ जो तबके हैं इंसानों के, उनके बारे में उसकी मालूमात बहुत थी कि बादशाह हैं उनका तबका है, वजीरों का अलग तबका है, मस्करों का अलग तबका है, इंजीनियर्स का अलग तबका है, पढ़े लिखे लोगों का अलग अलग तबका है, खवातीन का अलग तबका है। तो ये सारे जो परिशा, तो वो उसको अंदाजा था कि ये जो तबकाती जो मसाइल हैं, और जो तबकाती उमंगे हैं, जो तबकाती सोचे हैं, उन सब से वो कमाहकहू रीजनेबली, कमाहकहू का मतलब होता है रीजनेबली वाकिफ था, जानता था। ये उसका जाती टैलेंट था, ज्यादा पढ़ा लिखा भी नहीं था, लेकिन जाती तो एक टैलेंटेड लोग होते हैं, ये जरूरी नहीं कि पढ़ा लिखा आदमी बहुत टैलेंटेड हो। बाज लोग पढ़े लिखे ज्यादा नहीं होते और बहुत टैलेंटेड होते हैं। मैं मुल्तान में था तो वहां एक शायर था, उनका नाम था आतिक फिक्री, वो रंगाई का काम करते थे, जो आप अंग्रेजी नहीं कहते, डायर थे, आम से आदमी थे, बड़े हम्बल थे, लेकिन वो बहुत बड़े शायर थे, और उनको अल्लामा कहा जाता था। हालांकि अल्लामा वो शख्स होता है जो पढ़ा लिखा बहुत ज्यादा हो, लेकिन वो अल्लामा इसलिए कहते थे कि उनका इल्म भी बहुत वसी था, उन्होंने फॉर्मल दरसगाहों में तो शायद ना पढ़ा हो, लेकिन जाती तौर पर उन्होंने फारसी, सराइकी, उर्दू, पंजाबी, अंग्रेजी, इन सब का, उनको अरबी बहुत इल्म था, इसलिए उनको अल्लामा कहते थे। बहुत सारे लोग ऐसे हैं, हफीज जालंधरी, इन्होंने पाकिस्तान का नेशनल एंथम लिखा, आपको पता होगा, यू मस्ट बी नोइंग इट, दैट हफीज जालंधरी वॉज ए ग्रेट पोएट, और उन देखिए कि कितना बड़ा कारनामा सर अंजाम दिया। एक तो उन्होंने किताब लिखी, उसका नाम है शाहनामा इस्लाम, एक बहुत बड़ा एपिक नज़म है, बहुत बड़ी नज़म है,
और बहुत खूबसूरत नज्म है, इट इज एन एपिक ऑफ ए पोएम, ये उनका कारनामा है। फिरदौसी जो अरबी का, जो फारसी का शायर था, उसने लिखा था, उस एनालॉजी पर इन्होंने वो लिखा, कुछ ट्रांसलेशन भी थे इसमें। तो दूसरी बात कि उन्होंने कौमी तराना हमारा लिखा, जो बड़ा मुश्किल काम होता है, उसको धुन बनाई जाती है, उस धुन को पहले इन्होंने सुना, उस धुन के ऊपर ये तराना जो था बनाया गया, फौजी धुन बनाई गई उसकी, जो पाकिस्तान का कौमी तराना, और कितना खूबसूरत तराना है, उसमें फारसी की आमेजिश है, जिससे जाहिर होता है कि अफीज जालंधरी साहब जो पांचवी छठे तक पढ़े हुए थे, और आपको ये भी मैं बताऊं कि पेशा उनका क्या था, वो थे पानी थे। पानी कौन होते हैं? जो सामान उठाते हैं, जो बोरियां उठाते हैं अपनी कंधों पर, मशक्कत करते थे वो। और एक ऐसा शख्स जो ये ऐसी मशक्कत करता था, ही बिकेम दी पोएट लॉरिएट ऑफ पाकिस्तान, आयशपुर से, जो पाकिस्तान के बहुत बड़े शायर थे वो, फारसी का इल्म उनका, उर्दू का इल्म उनका। तो ये बात जीनियसेस होते हैं। एक और साहब थे, उनका नाम था एहसान दानिश, उर्दू के बहुत बड़े शायर थे, और राजगिरी का काम करते थे, मैसन थे, वो तो मैसन ईंटें जोड़ते थे, ये जो मजदूर नहीं होते जो मकान बनाते हैं, ये थे मिस्त्री थे। तो आप देख लीजिए कि वो बहुत बड़े शायर थे एहसान दानिश। लेटर ऑन groomed himself into a big poet and one of the leading poets of Urdu in Pakistan, bulkin in the Urdu world. So there are examples where talent, jo genius hai, wo apne aap ko zahir kar deti hai. To pehle to zyada log bade likhe itne nahi hote the, lekin wo geniuses the. Aapke jo adib hain angrezi ke, bahut sare adib jo hai, unka jo academic ilm hai thoda hai. They have not gone to big universities. लेकिन बहुत से देखे, मिल्टन जो था यूनिवर्सिटी में पढ़ता था, कैम्ब्रिज का हाल में था, बहुत से लोग ऑक्सफोर्ड में पढ़ते थे, जो लीडिंग यूनिवर्सिटीज हैं। लेकिन कुछ मिसालें ऐसी भी जो मैंने अभी आपसे कहा, कुछ मिसालें ये जो हमारा बंदा बेन जॉनसन, ही नेवर वेंट टू ऑक्सफोर्ड और फॉर दैट मैटर टू कैम्ब्रिज। अगर ये कुछ लोग कहते हैं कैम्ब्रिज में कुछ पढ़ा है, लेकिन वो सदक बात नहीं है। लेकिन दोनों यूनिवर्सिटियों ने बेन जॉनसन को उसके इल्म और उसकी फनी सलाहियतों के इतराफ में, यही इज अ ग्रेट ड्रामेटिस्ट, उसको जिनको आप कहते हैं एजाजी डिग्री से नवाजा। एजाजी डिग्री मेरिट पर नहीं ली जाती, पढ़ लिख कर नहीं ली जाती, लेकिन ये उन लोगों को दी जाती है जिनके किसी कारनामे को एक्नॉलेज करना मकसूद हो। तो दिस इज अ ग्रेट फीट ऑन हिज पार्ट, अचीवमेंट ऑन हिज पार्ट, विदाउट गोइंग टू दीज यूनिवर्सिटीज और विदाउट गोइंग टू वन यूनिवर्सिटी एंड द अदर यूनिवर्सिटी ही माइट हैव विजिटेड, तो ही वॉज कन्फर्ड विद द कवेटेड डिग्री ऑफ एम ए इन लिटरेचर। तो ऑक्सफोर्ड दुनिया की टॉप की जो चार यूनिवर्सिटियाँ हैं, उसमें ऑक्सफोर्ड, कैम्ब्रिज और हार्वर्ड यूनिवर्सिटी ऑफ अमेरिका, ये तीन बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटियाँ हैं। तो अब आपने देखिए, मैं बता रहा था, आई वॉज टेलिंग यू अबाउट द आर्ट ऑफ अ ड्रामेटिस्ट। ड्रामा इज एन आर्ट, लिटरेचर इज एन आर्ट, इसीलिए हमको लिटरेरी आर्ट कहते हैं ना, राइटर को जो शायर होते हैं उनको हम लिटरेरी आर्टिस्ट भी कहते हैं। जैसे ड्रामा आर्टिस्ट होते हैं, वैसे लिटरेरी आर्टिस्ट होते हैं। ड्रामे में जो फनकार काम करते हैं, जैसे सोहेल अहमद है, सलीम अलबेला है, अनी अलबेला है, ये जो लोग काम करते हैं जिनके नाम आप जानते हैं, सबके इफ्तिखार ठाकुर है, ये ड्रामा आर्टिस्ट कहलाते हैं। और जो शायर है, सर फराज साहब को हम कहते थे जी, वो लिटरेरी आर्टिस्ट हैं। तो ये लिटरेरी आर्ट है, द आर्ट ऑफ लिटरेचर। और आर्ट की तारीफ आपको पता है कि आर्ट एक ऐसा हुनर होता है, एक ऐसा फन होता है, जिसमें बड़ी नज़ाकतें और लताफतें होती हैं, और जिसमें ब्यूटी होती है, एस्थेटिक जो उसमें उसका एलिमेंट है वो बहुत नुमाया होता है। एस्थेटिक्स का मतलब होता है जिसका ताल्लुक हुस्न से हो, जमाल से हो, खूबसूरती से हो, वो एस्थेटिक्स हैं। वो कहते हैं ना, उसका एस्थेटिक टेस्ट बहुत अच्छा है। आप किसी के घर जाते हैं, वहां पर बड़े करीने से चीजें लगी हुई हैं ड्राइंग रूम में, और तस्वीरें हल्की हल्की लगी हुई हैं दीवारों पर, सजाया हुआ है,
लेकिन बहुत खूबसूरती से, बहुत नजाकत से। तो आप कहते हैं कि जी आपका, आप उस घर के मालिक को, जो भी है वहां रहते हैं लोग, इनमेट्स ऑफ द हाउस, तो यू इमीडिएटली पे ट्रिब्यूट। आप कहते हैं कि जी आपका लगता है कि आपका जो वो है, क्या कहते हैं, ये एस्थेटिक टेस्ट बहुत अच्छा है, आपका जो जमालियाती जौक आप में बहुत है। तो जमालियाती जौक सब में होता है, आप लोगों में भी है, और ये जमालियाती जौक जो होता है, इट डेवलप्स विद द इंक्रीज इन योर एज, विद द ग्रोथ इन योर एज। जो जो आप बढ़ते जाते हैं, तो इसका ताल्लुक कई चीजों से होता है। आपने गौर किया होगा कि जब आप छोटे थे तो आपके कपड़ों पहनने का आपको तरीका नहीं पता होगा, आपको कलर्स की तकसीम तखसीस नहीं होगी, जो माँ बाप ने पहना दिए कपड़े, जिस रंग के पहना दिए आपने पहन लिए। जब आप थोड़े से समझदार हुए तो फिर आप इंसिस्ट करने लगे कि नहीं जी ये रंग मुझे नहीं अच्छा लगता। आप अपने वालिद से कहते हैं, माँ से कहते हैं, नहीं इस रंग के कपड़े नहीं मुझे, ये क्या है। ये आप में जमालियाती जौक पैदा होना शुरू हो गया। लोगों को देखा आपने, इंटरेक्शन हुआ, चीजों को देखा आपने, कलर की स्कीमें देखी आपने, आपको एहसास हुआ कि जनाब ये कलर इसके साथ मैच करना चाहिए, इसके साथ मैच करना चाहिए, ऐसा लिबास पहनना चाहिए, ये लिबास के मुख्तार, सुबह का लिबास कुछ है, दफ्तर का लिबास कुछ है, कॉलेज स्कूल का लिबास कुछ है, शाम का लिबास कुछ है, शादी का लिबास कुछ है, मर्ग पर जब किसी के मौत हो जाती है तो वो कपड़े आप ही पहन के जाते हैं, शादी में पहन के जाते हैं। इट इज ऑल रिलेटेड टू योर सेंस, एस्थेटिक सेंस, ज़ौक है जमाल जिसे आप कहते हैं। तो अदीबों में, शायरों में ये सेंस बहुत होती है, आर्टिस्ट में, तमाम आर्टिस्ट होते हैं फनकार, उनमें ये बहुत होती है। आपने वो, आप कीट्स पढ़ेंगे तो कीट्स ने अपनी एक नज़म लिखी है, बड़ी शोरा फाक नज़म है, उसका नाम है ओ टू दी ग्रिशनर। तो व्हाट डज ही से इन दैट, उसमें यही तारीफ करता है कि हुस्न क्या है और ट्रूथ क्या है। हुस्न जो है वो सदाकत है, सच्चाई है, और सच्चाई जो है वो हुस्न है। सच्चाई जो होती है, यानी बदसूरत नहीं होती सच्चाई, सच्चाई में गंदगी नहीं होती, सच्चाई में हुस्न होता है, खूबसूरती होती है, और खूबसूरती बताते खुद एक सच्चाई है, एक हकीकत है, हक बात है। तो ये उसने उसको दोनों को मिलाया, किड्स ने। तो लेट मी नाउ रिटर्न टू द सब्जेक्ट ऑफ दिस दिस ड्रामा। ये ड्रामा एक, समझिए आपके, एक सोशल क्रिटिक है, एक सोशल ड्रामा है, और इसमें एक और बात है कि एलिगरी की तरह है। नाम जो है ना, वो नाम रखे गए हैं लोगों की के अतबार आदात से मुताबिकत रखते। जैसे फेस है एक नाम सटल है, SUBTLE। तो व्हाट इज दीज नेम्स अबाउट। हम जब किसी को उसकी खसूसियात से पुकारते हैं तो वो नाम है ये, जिनको आप बाजुकात ऐसे नामों को आप इफोनिमस कहते हैं, EUPHONYMOUS। तो ये वो नाम है जो किसी की खसूसियत, किसी की आदत के बिना पर रखे गए। जैसे आप कोई उर्दू का ड्रामा लिखते हैं तो उसमें एक किरदार जो है वो जालिम का किरदार है, जुल्म का है, तो आप उसका नाम रख देते हैं सख्त दिल, उसका ये नाम रखते हैं, बजाय इसके कि उसका नाम रखें सलीम, कलीम, साजिद, ये नाम नहीं, नाम रखा है उसकी आदत के मुताबिक से। तो इसको आप इफोनिमस कहते हैं। मैं यहां से कंफर्म भी कर देता हूँ इस लफ्ज को, इसको आप लिख भी लीजिए कि इफोनिमस क्या होता है। इट इज देखिए यूफोनी, अच्छा यूफोनिमस, उसका कर्मस एक और लफ्ज है। यूफोनिमस तो
जी ये एक नाम है, इसको आप लिखिएगा कि इपोनिमस क्या होता है, रिलेटिंग टू और बेयरिंग द नेम ऑफ एन इपोनिम। और इपोनिम कैसे कहते हैं, इपोनिम कहते हैं एब्रिविएशन विद जनरल नेम फ्रॉम दैट ऑफ अ फेमस पर्सन। तो ये देखिए इसके लिए उन लफ्ज इस्तेमाल किए इपोनिमस, EPONYMOUS इपोनिमस। आप किसी की खसूसियत से, किसी के खिसलत से, एक आदमी कंजूस है उसका नाम आपने रख दिया बखील। बखील फारसी में ऐसे आदमी को कहते हैं जो कंजूस होता है, जो किफायतशार ज्यादा होता है। किफायतशारी तो वैसे बहुत अच्छी चीज है, लेकिन बहुत ज्यादा किफायतशारी जो है फिर ये एक इट इज अ माइनस ट्रेट, इट इज अ नेगेटिव ट्रेट। इसी तरह खर्च करना बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर आप बहुत खर्च करेंगे तो फिर आप जो है वो ये मनफी हो जाएगा ट्रेट आपका, जिसको आप कहते हैं फजूल खर्च है। आप जो कम खर्च करते हैं उनको स्पेंड थ्रिफ्ट कहते हैं, स्पेंड थ्रिफ्ट, SPEND स्पेंड THRIFT, जो किफायतशारी करते हैं, थ्रिफ्ट किफायतशारी को कहते हैं। तो यहाँ इस तरह के नाम इस्तेमाल किए गए। जो कॉमेडी होती है उसमें आमतौर पर चीजों को लाइट हार्टेडली पेश किया जाता है, क्योंकि कॉमेडी का मतलब है टू एंटरटेन एंड डिलाइट यू, टू एंटरटेन यू एंड टू डिलाइट यू। लेकिन यही मकसद उसका भी होता है, ट्रेजेडी का भी होता है। तो अब इन दोनों के दरमियान फर्क भी कुछ होना चाहिए कि जब ट्रेजेडी भी आपको एंटरटेन करती है, डिलाइट करती है, तफरी मुहैया करती है, खुश करती है, तो कॉमेडी भी करती है। तो ऑब्वियसली जो आउटवर्डली दोनों फंक्शन एक जैसे हैं, एनालोगस हैं टू ईच अदर, लेकिन जब आप जरा गौर करेंगे तो पता लगेगा कि ट्रेजेडी में एक संजीदा मौजू को मरकज़ ख्याल बनाया जाता है और उसको बड़ी संजीदगी से फिर पेश किया जाता है। उसमें मायूसी, उसमें साजिश, उसमें गमो अंदोह, कंस्पिरेसी, डिसिल्यूजनमेंट, सौरो, ग्रीफ एंड सौरो, ये जो अनासर हैं इनकी बहुतात होती है। शॉक, कॉन्फ्लिक्ट, इन तमाम जो चीजें हैं अज्जा से मिलकर ट्रेजेडी तखलीक होती है, द ट्रेजिक एस्पेक्ट ऑफ लाइफ। बाद उसमें चांस भी शामिल होता है, जैसे ओडिपस में चांस है, उसमें एम्बिशन भी शामिल होती है, जैसे मैकबेथ में है। उसमें बच्चों की और उनके वालदेन के दरमियान जो गैप आ जाता है, कम्युनिकेशन गैप लेयर में जैसे है, वो भी शामिल है। उसमें किसी काम को टालना वो एक नुक्स है, और उसके नतीजे में जो परेशानियां हैं, किसी काम को टालने को दो लफ्ज इस्तेमाल होते हैं, एक होता है प्रोक्रेस्टिनेशन, एक होता है प्रीवेरिकेशन, प्रीवेरिकेट करना, किसी चीज को लटका देना, वो हेमलेट के अंदर है। एम्बिशन वो मैकबेथ के अंदर है। जो पैलेशल इंट्रीग्स हैं, महलाती साजिशें, बहुत हेलों में है। अब आप देख लीजिए सब में कुछ ना कुछ ये अपने बारे में गलतफहमी, अपने आप को पूरी तरह ना समझना, अपने हदूद को ना समझना, ये मार्लो में है। जो डॉक्टर फॉस्टस है, ही इज नो डाउट जीनियस, बट इट इज एवल जीनियस, इट इज एन ईवल जीनियस, इज इंक्लाइंड टुवर्ड्स द ईवल रादर टुवर्ड्स गुड।
तो ये उसका ट्रेजिक फ्लॉ भी है। और ये ट्रैफिक, ये जो ट्रेजिडी के अज्जाए तरकीबी में ये चीजें आती हैं, खुद को भूल जाना, अपने बारे में गलत अंदाजे लगाना, अपने इस्तेताश से ज्यादा कोई काम करना, जैसे डॉक्टर बॉसस करता है, ओवर रीच करता है, जहां तक जाना जाना चाहिए वहां तक नहीं जाता, उससे आगे बढ़ने की कोशिश करता है। जब आपको एक रेड लाइन खींच दी गई है कि जनाब आपने यहां तक जाना है, उसके बाद नहर का डिवाइडर लगा हुआ है और आगे फिर नहर है, अब अगर आप उस डिवाइडर को क्रॉस करेंगे तो यू आर लाइकली टू फॉल इनटू द कैनाल, एंड अगर ये कैनाल गहरी है और आप बड़े उसके साथ जोर के साथ गए हैं तो यू आर लाइकली टू लूज योर लाइफ। तो उन हदूद को ना समझना नादानी, ये नादानी ट्रेजिक हो जाती है बात का। तो मैं कह ही रहा था कि जिस तरह ट्रेजेडी में एंटरटेन और डिलाइट होता है, उस तरह कॉमेडी में होता है, जिस तरह कॉमेडी में एंटरटेनमेंट और डिलाइट होता है, उस तरह ट्रेजेडी में होता है, लेकिन तरीका दोनों का मुख्तलिफ है, मीन्स मुख्तलिफ है, एंड दोनों का एक है। ट्रेजेडी का जो मीन्स है वो है सफरिंग, इंसान एक ट्रेवल है, पूरी जो जद्दोजहद है, एक पूरी एक कहानी है, एक पूरा प्रोसेस है जो एडवर्स है, जो इंसान की मर्जी के मुताबिक नहीं है, जो ट्रेजिक हीरो की ख्वाहिश के मुताबिक नहीं है, उसमें से उसको गुजरना पड़ता है, विच अल्टीमेटली लीड्स टू हिज डिस्ट्रक्शन। ये सफरिंग जो है ये ट्रेजेडी में आती है। और कॉमेडी में क्या है, कॉमेडी में हल्की फुल्की खामियां, गलतियां, गलत अंदाजे, एक दूसरे के साथ मजाक, चीजों को समझने की कोशिश करना, बहरूप बदल के कोई काम करना, मैस्कुरेडिंग, हंसी मजाक, ये ट्रेजेडी का आंसर होता है। तो ट्रेजेडी हमें डिलाइट करती है थ्रू ए प्लेएरेबल एक्सपीरियंस, द एक्सपीरियंस ऑफ ए ट्रेजेडी इज प्लेएरेबल। हम हंसते हैं, हंसते खेलते हैं, बाद में बता दिया जाता है कि भाई ये असल बात है, थीम सामने आ जाती है। तो ये अब आपका पीरियड खत्म होने वाला है, कल मैं अभी मैंने आपको ब्रॉडली उसके बताए थे जो इम्प्लीकेशंस हैं, जो पेरिफेरल जो उसके मौजू है, कल इंशाल्लाह मैं आपको इसकी टेक्स्ट के बारे में बताऊंगा, किरदारों के बारे में बताऊंगा। थैंक यू वेरी मच फॉर अटेंडिंग दिस क्लास, आई एम ओब्लाइज्ड, रियली ओब्लाइज्ड।